ਇਹ ਡੀਜ਼ਲ ਸੇਵਰ ਅਤੇ ਇਹ ਪਾਵਰ, ਠੀਕ ਆ। ਡੀਜ਼ਲ ਸੇਵਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਖਰਚਾ ਜੇ ਸੜਕ 'ਤੇ ਚਲਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਚਲਾਉਣਾ ਪੈਲੀ ਪੂਲੀ ਪਾਉਣੀ ਆ ਨੋਰਮਲ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨੋਰਮਲ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਵਰ ਟਰਾਲੀ ਖਿੱਚਣੀ ਆ ਫਸੇ ਦਾ ਟਰੈਕਟਰ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਫਿਰ ਪਾਵਰ। ਅਤੇ ਇਹ ਜੋ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਮੀਨਿੰਗ ਵੀ ਦੱਸੇ ਦਾ ਇਹਦਾ ਇਹੀ ਮਤਲਬ ਆ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਨੋਜ਼ਲ ਆਈਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਲ ਲਿਆ ਕੇ ਸਾਰਾ ਇਸ ਨੋਜ਼ਲ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ ਮੀਨਿੰਗ ਇਹ ਰੇਲ 'ਚ, ਰੇਲ ਨੂੰ ਭਰ ਦੇਣਾ ਫੁੱਲ ਡੀਜ਼ਲ ਨਾਲ। ਬਾਕੀ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਚੁੱਕਣਾ ਚਾਰ ਨੋਜ਼ਲਾਂ ਲੱਗੀ ਦੀਆਂ ਐਕਸਟਰਾ ਥੱਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਦੋ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਚਾਰ ਨੋਜ਼ਲਾਂ ਹੋਰ ਆ, ਉਹ ਚਾਰਾਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਮੀਨਿੰਗ ਤੇਲ ਲੈ ਲੈਣਾ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਰਾਮ ਰਾਮ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਵਧੀਆ ਹੋਣਗੇ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਟਰੈਕਟਰ ਸੈਂਡ ਖੇਤੀ ਟੈਕ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਐਂਡ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੋ ਆਪਣੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਇੱਕ ਮਾਡਲ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਹਾ ਮਾਡਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਵੀ ਹੋਏ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ, ਨਾ ਵੀ ਦੇਖੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਦੀ ਕਮੈਂਟ ਆਇਆ ਕਿ ਭਾਅ ਜੀ ਇਸ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਨਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਓ, ਮੀਨਿੰਗ ਟਰੈਕਟਰ CRDI ਇੰਜਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਪੁਰਾਣੀ ਸ਼ੇਪ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਰਜੁਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਅਰਜੁਨ 605 DI 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਇਨਲਾਈਨ ਪੰਪ ਦੇ ਨਾਲ, ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਰਜੁਨ ਆ ਸ਼ੇਪ ਉਹਦੀ ਉਹ ਹੀ ਹੋਏ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੀ ਆ, ਦੇਖ ਲਓ ਜਿੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣੀ ਸ਼ੇਪ ਹੀ ਅਰਜੁਨ ਦੀ, ਮਹਿੰਦਰਾ ਅਰਜੁਨ, ਠੀਕ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਵਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਨੋਵੋ 'ਚ CRDI ਇੰਜਨ ਆਇਆ, ਇਹਦੀ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਓ CRDI ਇੰਜਨ। ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਇਹ ਉਹੀ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜਨ ਆ ਨਾ ਉਹ CRDI ਆ ਇੰਜਨ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੇਪ ਪੂਰੀ ਅਰਜੁਨ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਸ਼ੇਪ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜੁਨ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਅਰਜੁਨ ਅਲਟਰਾ 1, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਅਰਜੁਨ ਆ, ਮਹਿੰਦਰਾ ਅਰਜੁਨ ਆ, 605 DIPP CRDI ਇੰਜਨ, ਕੋਮਨ ਰੇਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ। ਇਹਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਅੱਜ ਸਿਸਟਮ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਬਣੇ ਰਹੋ, ਅਤੇ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦਾ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਅਪਰੋਕਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਜਿੰਨੀ ਕਿਹਾ। ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਵੀਡੀਓ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਲਾਗੇ ਡੀਲਰ ਪੈਂਦਾ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਕਰ ਲੈਣੀ, ਠੀਕ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਬਣਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹਾਂ, ਮੁਕੇਰੀਆਂ ਏਜੰਸੀ ਆ, ਮਹਿੰਦਰਾ ਦੀ ਰਾਣਾ ਆਟੋਮੋਬਾਈਲਸ ਮੁਕੇਰੀਆਂ, ਠੀਕ ਆ। ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਟਰੈਕਟਰ, ਇੱਕ ਇਹ ਖੜ੍ਹਾ 605 DIPP ਅਤੇ ਇੱਕ 555 ਖੜ੍ਹਾ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਅੱਗੇ, ਇਹ 555 ਅਰਜੁਨ। ਅਤੇ ਪਹਿਲੇ ਜੇ ਇਹਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਬੈਕ ਹਿੱਸੇ ਦੀ, ਬੈਕ ਹਿੱਸੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਡਬਲ ਬਾਲ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ, DD ਬਾਲ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ, ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਵਾਲੇ, ਆ ਦੇਖ ਲਓ, ਠੀਕ ਆ, ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਵਾਲੇ ਡਬਲ ਬਾਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਵਾਲਾ ਪੰਪ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਇਹ ਪੰਪ ਹੈ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਲੀਵਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਰ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਆ ਉਹ, ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਬ੍ਰੇਕ ਵਾਲਾ ਲੀਵਰ ਹੈ, ਹੈਂਡ ਬ੍ਰੇਕ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਮਗਰਾਟ ਹੈ। ਇਹ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਦੀ ਹੈ, ਚੇਤਾਵਨੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਅੱਗੇ ਰੋਕ ਲਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕ ਕੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਥੱਲੇ ਵੀ ਉਹੀ ਅੱਗੇ, ਥੱਲੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੈ ਵਾਰਨਿੰਗ, ਜਿਹੜੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਵਿਚਾਰੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਘੱਟ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ, ਉਹ ਇਹ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਹਿੰਦੀ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਹਿੰਦੀ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਹੀ ਲੈਂਦਾ ਹਰ ਕੋਈ, ਅਤੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਆ ਵਿਚਾਰ ਵਧੀਆ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਹਿੰਦੀ ਔਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਦੀ ਆ ਵਾਰਨਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਜੋ ਵੀ। ਬਾਕੀ ਬੈਗ ਦੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਨੈਕਟਿੰਗ ਰੋਡ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਇੱਕ ਦੀ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਬਣੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮਗਰਾਟਾਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਈਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਆ ਨਾ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਅਰਜੁਨ, ਚਾਹੇ 605 ਆ ਅਤੇ ਚਾਹੇ 555, ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਲਾਈਟਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ ਬੈਕ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਵਰ ਹੈ ਬਲੈਕ ਕਲਰ 'ਚ ਕਰਤਾ ਕੰਪਨੀ ਨੇ, ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦਾ ਪਲਾਸਟਿਕ 'ਚ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕੋਈ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜੁਨ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾ ਅਰਜੁਨ ਦਾ ਰਿਹਾ ਪੁਰਾਣੇ ਮਾਡਲ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਆ ਨਾ ਪੂਰਾ ਪਲਾਸਟਿਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਲੈਕ ਕਲਰ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ, ਰੈੱਡ ਕਲਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਲਾਲ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੀਨਿੰਗ ਲੋਹਾ ਇਹ ਲੱਗੇਦਾ ਨਾ ਮਗਰਾਟ ਨੂੰ, ਉਸੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸਿਸਟਮ, ਮੀਨਿੰਗ ਲੋਹੇ ਦੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈਵੀ। ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਿਨ ਜਾਣ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਕੋਸਟ ਕੱਟਿੰਗ ਲਈ ਪਲਾਸਟਿਕ ਵਗੈਰਾ ਦੇਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਆ, ਫਾਈਬਰ ਪਲਾਸਟਿਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀ ਵਧੀਆ ਰੈੱਡ 'ਚ ਬਲੈਕ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਵਧੀਆ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਲੋਹਾ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ। ਬਾਕੀ ਇਹਦੀਆਂ ਲਿੰਕਾਂ ਵਗੈਰਾ, ਅਤੇ 16/9/28 ਦੇ ਬੈਕ ਟਾਇਰ ਆ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ 16/9/28 ਦੇ ਬੈਕ ਆ, ਅਤੇ 7/50/16 ਦੇ ਫਰੰਟ ਹੈ,
लूवरी टैक ब्रेकिंग सिस्टम है ये 605 DI PP का मीनिंग पावर प्लस। हूँ चलने आप उपर ट्रैक्टर पर, ठीक है आ देख लो ये मीनिंग मेन हाईवे कह लो किसान भीरो जिहड़ा पठानकोट तो जलंधर नूं जांदा ना मेन हाईवे उही है मेन हाईवे देख लो। तो हाईवे दे बिल्कुल कंडे ते एजेंसी है सामने अगे भी दस्सिया तुहानूं ते अगे भी खड़े आ मॉडल दो आ देखो इहदा मीटर है डिजिटल मीटर है फुली तीन मोड़ है इहदे च डीजल सेवर नॉर्मल तो पावर ते इहदा जिहड़ा बैटरी बॉक्स है बाहर वाली साइड है देख लो बैटरी बॉक्स कंपनी ने बाहर देता बाकी जी मेन नंबर प्ले वो है ना अपनी प्लेट होंगी है किसान भीर वो दिखा दिना तुम्हें मैं काफ़ी किसानों के कमेंट आते कि भाजी यदि जी प्लेट है जरूर दिखाई कर रहा देखो फार्म एंड फार्म लिमिटेड महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड फार्म इक्यूपमेंट सैक्टर इंडिया। तो बाकी मॉडल वगैरह तो दस दिना यदि जी मैक्सीम PTU HP है किसान भीरो 40.2 किलो वाट चाहो KW। तो जे HP च गल करिए PTU की ए देख लो 40.2 किलो वाट चाह तो HP च 53.954 मीनिंग जे यदि PTU HP जी किलो वाट तो HP च कन्वर्ट करोगे तो लगभग 54 PTU HP बन जाती ट्रैक्टर की। तो SFC है जी 264/197 आ तो लेटैसट मैनुफैक्चरिंग आ मेरे ख्याल एक दो महीने पहले का बनया हुआ ट्रैक्टर ठीक है। तो हम कोशिश करते हैं भी तुम आवाज़ सुनवाने स्टार्ट करके तो शो खोल के दीदा इंजन दिखा दिना थोड़ा जि ठीक है वीडियो ही बने रहो मेरे वीर जिदा कि किसान भीर तुम्हें क्या है कि आवाज़ चैक करावे तुम स्टार्ट करके तो चाबी आ गई अपने को आवाज़ भी सुने CRDI इंजन की ए देख लो यदा मीटर ऑन हो गया मीटर दिखो पहले चैक करो ए मीटर है फुली डिजिटल तो हैंड ब्रेक आप स्टार्ट करन तो पहले किसान भीरों हैंड ब्रेक लानी जरूरी है देख लो पार्किंग ब्रेक जिन्होंने आप कहने लाती है तो लो हाई नू करांगे न्यूट्रल तो हुण मारांगे सैल्फ आ देख लो स्टार्ट हो गया आवाज़ सुन लो ट्रैक्टर की ठीक है मैं थलों भी आवाज़ सुना दिना तुम ट्रैक्टर की आ देख लो आवाज़ सुन लो कोई हंटिंग नहीं कोई झटके नहीं एक पदरी आवाज़ है किसान भीरो ट्रैक्टर की ठीक है इधरों भी सुन लो तो यह देखो चाबी तो ही बंद है तो चाबी तो स्टार्ट है किसान भीरों जेडे CRDI ट्रैक्टर आ रहे हूँ तो रूटरी पंप ये चाबी तो स्टार्ट तो चाबी तो ही बंद हो जाते हैं तो जेडे DI आ इनलाइन पंप चा स्टार्ट वो भी चाबी तो लेकिन उन्हें जी चोक होंगी कंपनी ने दी चोक खिंच के बंद करने पैंते DI तो ये इलैक्ट्रॉनिक है सेंसर वाले ट्रैक्टर ये चाबी तो ही बंद है। तो यह देखो मोड़ है जेडे ये नॉर्मल ए डीजल सेवर ए पावर ठीक है डीजल सेवर तो कहते सब तो घट खर्चा जो सड़क पर चलाना तो जे तुम खेतों चलाना पैली पुली बाहनी है नॉर्मल तो फिर नॉर्मल तो जे तुम पावर ट्राली खिंचनी है फसे का ट्रैक्टर जहाँ तुम्हें पता भी ज़्यादा जोर की जरूरत है फिर पावर तो ये जो कंपनी ने कहती है मीनिंग भी दसेगा यदा यही मतलब है। बाकी तुम दस्यो भी CRDI जे कोई चला पाया क्योंकि अजय नवी टेक्नोलॉजी है पता नहीं कामयाब हैगी घट है ज कि भी जो भी एक्सपीरियंस की है जो भी एक्सपीरियंस हैगा जिहड़े किसान भीर चलाते पे आ जरूर शेयर करो इनू अर्जुन CRDI वो चाहे अर्जुन नोवो CRDI होए जां कला अर्जुन CRDI होए महिंद्रा दोनों च इंजन मेरे ख्याल सेम ही आ तो जरूर शेयर करो किसान भीरों अपना एक्सपीरियंस जिहड़े नू चलाते पे आ भी किदां कामयाब है गया कि नहीं ट्रैक्टर ठीक है। अपन तो इत्थे वीडियो बना के दसती है खलोते की खड़े की वीडियो बना चाहिए जिसे कम लैना इनू लोड चलाना दब के वो किसान भीरों बड़ा फर्क होंगे असली जी
परख होंगी ना ट्रैक्टर की, वह खेतों ही होंगी आ जी कहें ना भी किसानों की लबोरटरी होंगी या लैब होंगी आ जिथे असली टैसट हों के भी मशीनरी का वो खेत ही होंगे किसान भीरो किसानों की लबोरटरी खेत ही आ खेत ही इनका असली पता चलता टैसट का कोई भी करना हो कामयाब है कि नहीं बाकी कंपनियां तो अपने हिसाब न कर दी सारे लेकिन असली खेत ही किसान ही दस सकता इन खेतों चला के कि बाकी इंजन की बनावट है थलो एक जड़ा यदा इंजन है ना किसान भीरो यह देखो जिदा यदा चैंबर छोटा ना इंजन का जोड़े पहले मॉडल आते रहे वो छोटे चैंबर ना आते रहे हूँ जिदा 555 भी आता या 605 DI आते हैं जोड़े उनके चैंबर बड़े करते हैं पहले चैंबर आता पहले इदा के चैंबर आते रहे तो हूँ मैं कोशिश करना यदि शो खोलना शील्डा खोलना तो तुम्हें दिखाना यदा सिस्टम सारा ठीक है यह देख लो किसान भीरो हूँ अगर आवाज़ भी सुनवाई है तो हूँ मैं शो खोल ली है पहले उपर खुलती है शो तो फिर इन शील्डा जड़ियाँ अलग खुलदियाँ अर्जुन दियाँ पता ही होएगा जोड़े चलाते तो ये इंजन की बनावट है तो हूँ ना तुम मैं बिल्कुल सिंपल तरीके समझा देना भी यदा सिस्टम की है CRDI का तो दो मिनट जी समझा देना तो मेरे वीर वीडियो दिखो वधिया लगेगी लाइक करो चैनल सबसक्राइब करो जरूर क्योंकि मेहनत बड़ी लगती है वीडियो बनाने ये एक थले फिल्टर इतों डीजल फिल्टर हो गया उपर आता ठीक है इस फिल्टर तो इतों डीजल है जोड़ा है जाता पंप च तो जोड़ा पंप है ना यदा टुल्लू पाइप टंप टुल्लू पंप नहीं होता जिदा वह कह लो दो नोजल है ये दो नोजलों नाल तेल है जोड़ा इतों डीजल तहू जाता ठीक है थलों दो नोजलों ने डीजल तहू लै गई जिसले तो उपर आ देख लो उपर बनी दी है कोमन रेल पूरी रेल बनी दी है ठीक है तो थलों जिहड़ियां दो नोजल आईयां ना उन्होंने तेल लिया के सारा इस नोजल च सुट देना मीनिंग रेल च रेल नू भर देना फुल डीजल नाल बाकी इतों जिहड़ा अगे चुकना चार नोजलां लगी दियां एक्सट्रा थले वालियां दो नू कढ के चार नोजलां होर आ वो चारा ने ना इहदे चों खुला मीनिंग तेल ले लैना अपने हिसाब नाल ते सीधा तेल आ जिहड़ा पिस्टन के उत्ते इंजैक्टर लगे दे आ इंजैक्टर कह लो या सेंसर कह लो सेंसर सिस्टम आ पूरा कंप्यूटराइज सिस्टम है सेंसर उन्होंने अपने हिसाब नाल इतों चार नोजलों ने तेल चुक के तो सीधा पिस्टन के डायरैक्ट मार देना तो यही मतलब होंगे जी किसान भीरो कोमन रेल डायरैक्ट इंजैक्शन जिदी शोर्ट फॉर्म है CRDI तो CRDI की फुल फॉर्म है कोमन रेल डायरैक्ट इंजैक्शन थलो दो नोजलों ने लिया के तेल आदि जो भर देना रेल च तो अगे जिहड़ियां चार नोजल होर आ उन्होंने इतों चुक के सेंसर के नाल उनकी सैटिंग आ पूरी सीधा मारना है इंजैक्टर ने पिस्टन के उत्ते ये तो हो गई CRDI की एक जी होर है भी किसानों के कई वहम है भी CRDI तेल मुक गया हवा लै गया स्टार्ट नहीं होना ये नहीं होना वो नहीं होना अफवाह जिदा बड़िया मीनिंग इदा का भी कोई चक्कर नहीं है जोड़ा पंप है ना फिल्टर है जोड़ा फिल्टर यह देखो उपरों यह किसान भीरों जो रब ना करे तो तेल मुक जे अबल तो मुकन ना दौ ए नट न ढिला करके इतों पंप में मारियो तो फिर तेल उदा चढ़ जाना तो स्टार्ट हो जाना मीनिंग जोड़ा है ना भी बंद हो गया तो पता नहीं की हो जाना भी ट्रैक्टर कुछ नहीं होना नट न ढिला करो तेल पायो पंप मारियो नट कस्यो तो स्टार्ट ये भी ठीक है सिस्टम यदा इदा बाकी बनावट देख लो बाकी इतों यह खोल के तो इंजन ऑयल जो पाना तुम इतों इंजन ऑयल अपना पा सकते हो ट्रैक्टर च बाकी ड्यूबल एक्टिंग पावर स्टेयरिंग है ट्रैक्टर च ये सेंसर सुनसर वो फ्यूज है सारे ये बेच अगे सेंसर वगैरह लगे आ सारे यदि उपर जी टोलकी लगी है यदि आवाज़ में घट करती है साइलेंट करती है आवाज़ में ना यह टोलकी है जी CRDI वाली CRDI ट्रैक्टर च आँदी है नवी तो जिद ट्रैक्टर च वाइब्रेशन घट होंगी है तो ये जिदा तुम मैं दसिया ना ये नोजलों किसान भीरो तो छे नोजलों दो थलो आईया तो चार अगलिया तो चार नोजलों उपर तया ये क्योंकि चार सिलेंडर है इंजन तो चार उत्ते बने दे पिस्टन है जोड़े तो जे तीन सिलेंडर होंगे तो फिर तीन ही होनी ही ठीक है बाकी आह देख लो मिशन कंट्रोल इनफॉर्मेशन वगैरह दिती दी है सारी ये तुसी मेरे वीर पढ़ लियो वीडियो नू रोक के इंग्लिश जेडे ज़्यादा पढ़े लिखे आ किसान वो पढ़ लियो इन्हां नू ठीक है बाकी ये दी रेस दा सिस्टम है पूरा इधरों हुण मैं दूसरी साइड तो भी दिखा दिंदा इंजन तुहानू हुण आ गया आपां दूजी साइड ट्रैक्टर दी ते आ दी बैटरी आ बाहर इधरों दी ते आ दा सिस्टम है ठीक है आ देख लो इधरों इंजैक्टर लगे दे एक दो तीन चार इंजैक्टर है चार सिलेंडर है ठीक है बाकी उ दूजे आंगू या 555 आंगू शेप सारी तो यह 555 है किसान भीरों अगे
ये बाकी ये पीटीओ वाला लीवर है, फ्रंट ते रिवर्स मीनिंग फॉरवर्ड रिवर्स अगे पिछे रिवर्स पीटीओ के नाल है। तो इधरों सिस्टम यदा सारा खाली है, इतने भी वैसे कंपनी कोई प्लेट वगैरह दे दी ना, वो जगह बनी दी है दो नट लिए, तो वधिया हो जाना ही कवर हो जाना ही, पैर पूर पैन का डर नहीं। चलो हो सकता बाद फिट हो जी हो जो इधर नहीं दिते पूरा सिस्टम वगैरह प्लेट लाई दी है, तो जे कंपनी इधर भी ला दें इस साइड वाले भी तो ज़्यादा वधिया ही। बाकी क्रोम वगैरह लगी दी है, क्रोम नाल अलग ही लुक आती है एक ट्रैक्टर की। वैसे बहुत किसान आ जिहड़े लवा ही दिंदे जदों नवा लैंदा क्योंकि गत्ता जिहा हुंदा टुट जांदी आ। अहीं भी जिहड़ा 605 रखे दा रूटरी पंप उहदी आ जिहड़ी क्रोम आ ना, इधरों भी तो उधरों भी लवा के तो घर रखी दी उदा ही, सानूं पता ही जे नाल रही टुट जाणी आ तां घर बची दी आ। जदों भी जी चाहे बंदा ला सकदा जां जदों कितें बेचणा तो उदों कढो तो ला लो, इहनूं तो नवां दा नवां। फिर बाकी इहदे गेयर वगैरह सिस्टम सीट एडजस्टेबल अगे पिछे कर सकदे हो। तो बाकी जे ये प्राइस की गल करिए किसान मेरे ट्रैक्टर के CRDI वाले इंजन, तो मेरे ख्याल नाल जिहड़ी दी एक्स शोरूम कीमत है ना अपरोक्स 8.5 लाख इन्नी कु हैगी आ, 8.30 तो लैके 8.5 दे विच विच, ते एरिए एजेंसी के हिसाब नाल 10-20 हज़ार उपर थले हो सकता। जो सही प्राइस है वो तुसीं अपने डीलर को जाके पता करनी है, कि जो मैं दस रहा बिल्कुल ये नहीं है भी बिल्कुल करैक्ट है, पिन पॉइंट नहीं है, थोड़ा बहुत उपर थले हो सकता, वो तुसीं कर लिओ। मीनिंग अपरोक्स 8.5 to 8.5 लाख के प्रोक्सी की हैगी है CRDI एक्स शोरूम, बाकी कागजा का जो खर्चा होगा। तो ठीक है फिर मिलने किसी नवी वीडियो जी किसान भीरों।